Hello students, once again welcome back in this computer class. In this class we will learn about chapter 3, revision understanding Windows. You all know about myself. I am Ravi Kumar, your computer teacher. So dear students, let's start the chapter 3, revision. You all know about Windows, about computer, where it is used. So dear students, we will start from the beginning, that what is Windows, what is computer. You all know very well about that computer is an electronic device, computer is an electronic machine which that can accept the, take the input data, process it and desired the output results. That is called computer. Computer is an electronic device which can accept the input data, which can accept the input data, process it and desired the output results. It means computer will work in the IPO cycle. You know about IPO cycle? This is the cycle of IPO. Input, I stands for input. I stands for input and P stands for processing and O stands for output. It means we have to input our data and instructions into the computer through various input devices like keyboard, mouse, light pen, joystick, web camera, many other devices that can accept the in data through their input devices. And after inputting the various devices by their work, it will come to the processing part. It means process will do by processing device known as CPU. It will observe. You also know about CPU is going to divide into three parts. ALU, CU and MU. ALU stands for Arithmetic Logic Unit. It means it will do all the arithmetical and logical operations. ALU. A stands for arithmetical, L means logical, U means unit. Arithmetical logical unit, it will define all the subtraction, multiplication, addition, division and many more logical functions. Less than, greater than, greater than equal to, less than equal to, more than equal to, all these logical operations will be done by the ALU. In the CU stands for control unit. It will control all the functions of computer. CU stands for control unit, and control unit will control all the functions of the computer. MU stands for memory unit. MU stands for memory unit, and memory unit will include two parts, one primary and second one is secondary. In the primary memory, RAM, ROM and cache memory will include, and in the secondary, all the external parts, external storage devices are going to be included. Yani memory jo hoti hai, memory kya hoti hai? Memory, it is the capacity. Memory is the capacity to store the information. Memory is the capacity of the computer. Memory is the capacity of the computer that can store the large amount of information into it. But memory is going to divide into two parts. Memory ko do bhagon mein divide kar diya jata hai. Pehla primary aur dusri taraf mein secondary. Primary memory is a temporary memory. Primary memory is a main memory, not temporary memory.
primary memory is also called main memory. And in main memory, again there are three parts: RAM, ROM, and cache. It means RAM is a random access memory, and it will include known as temporary memory. ROM is a read-only memory, and it is known as permanent memory. And cache memory is a lying between the CU and CPU. That is called cache memory. Okay, come to the next point. This one is output. You all know about output. Output stands for what the input data is going to forward the processing part, and the processing part will process the data and it will forward to the output, and output will always display the message, display the objects through various input devices like monitor, printer, plotter, speaker, headphone. So dear students, प्यारे बच्चों, आपने देखा कि कंप्यूटर एक IPO साइकिल पर वर्क करता है, और ये IPO साइकिल कंप्यूटर की ये साइकिल होती है जिस पर इसको बड़े ही आसानी से हम एक दूसरे को समझा सकते हैं कि हमारा कंप्यूटर एक IPO साइकिल पर वर्क करता है, जिसमें आई का नाम पूरा नाम होता है इनपुट, यानी हम अपनी बातों को कंप्यूटर में किन मशीनों के द्वारा अंदर डालते हैं, और जब हम कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक, लाइट पेन और भी बहुत सारे इनपुट डिवाइसेस हैं, इन इनपुट डिवाइसेस की मदद से जब हम अपने सारी चीज़ों को, अपनी बातों को आसानी से जब कंप्यूटर में एंटर करा देते हैं, डाल देते हैं, तो वो सारा का सारा चीज़ आपके प्रोसेसिंग पे आ जाता है, यानी पी पर. पी का पूरा नाम होता है प्रोसेसिंग, और प्रोसेसिंग कौन करेगा? सीपीयू करेगा. प्यारे बच्चों, आपको मालूम होना चाहिए सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, और सीपीयू के तीन भाग होते हैं. इट मीन्स सीपीयू इज गोइंग टू डिवाइड इनटू थ्री पार्ट्स. सबसे पहले एएलयू, दूसरा पार्ट सीयू, तीसरा एमयू, जिसमें एएलयू का पूरा नाम होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट. ये अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट कंप्यूटर के अंदर सभी प्रकार के कैलकुलेशंस और लॉजिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है. अर्थमेटिकल ऑपरेशंस जैसे कि आपका प्लस करना हो, दो नंबर, दो अंकों को जोड़ना हो, या दो आपस में अंक को घटाना हो, या कैलकुलेट उसको डिवाइड करना हो, मल्टीप्लाई करना हो, लॉजिकल ऑपरेशंस होते हैं उनको कहते हैं, जो लेस देन हो, ग्रेटर देन हो, लेस देन इक्वल टू, ग्रेटर देन इक्वल टू, इक्वल टू, इक्वल टू, इस टाइप्स के ऑपरेशंस जो होती हैं वो सारे चीज़ों को ये कैलकुलेट करता है. सेकंड में आता है आपका कंट्रोल यूनिट सीयू, और सीयू का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट. ये कंट्रोल यूनिट कंप्यूटर के सारे फंक्शंस को कंट्रोल करता है. लास्ट में है एमयू. एमयू मतलब मेमोरी यूनिट, और ये मेमोरी यूनिट कंप्यूटर के सभी फंक्शंस को से जो भी डेटा आ रही है स्टोर करने के लिए, वो सारी स्टोरेज डिवाइसेस स्टोर करती है. अब मेमोरी होती क्या है? मेमोरी इज द कैपेसिटी ऑफ द कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर का एक प्रकार से क्षमता. मेमोरी यानी कंप्यूटर की एक प्रकार से क्षमता. उसके अंदर कितनी क्षमता होती है? जैसे हमारा पेट, हम अपने पेट में खाना कितना स्टोर कर सकते हैं? हमारा मस्तिष्क यानी दिमाग, ब्रेन, हाउ मच डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस दैट वी कैन स्टोर इन टू अवर ब्रेन. हम अपने दिमाग में कितनी बातों को रख सकते हैं? ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर मेमोरी यूनिट बनाई गई है. यह मेमोरी यूनिट आप कंप्यूटर में जो भी वर्क करते हैं वो सारी चीज़ों को, ये डेटा को, इन्फॉर्मेशन को स्टोर करेगा, सेव करेगा. और मेमोरी कंप्यूटर में दो भाग में बांट दी गई है. पहला प्राइमरी, सेकंड सेकेंडरी. प्राइमरी मेमोरी वह मेमोरी होती है जिसमें, जिसको हम लोग मेन मेमोरी के नाम से जानते हैं. और प्राइमरी मेमोरी को तीन भागों में बांट दिया गया है: रैम, रोम, कैश. रैम मेमोरी वह मेमोरी होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी,
यह एक प्राइमरी में टेम्प्रोरी मेमोरी होती है। लाइट जब तक रहेगा तब तक आप कंप्यूटर में जो भी वर्क कर रहे होते हैं वो सारा कुछ आपको दिखाई देगा। लाइट के कटते ही आपकी कंप्यूटर में जो भी वर्क कर रहे हैं कंप्यूटर ऑटोमेटिकली शट डाउन हो जाएगा, यानी बंद हो जाएगा। इसको कहते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी, यानी कंप्यूटर में हम जो भी वर्क करेंगे वो सारा का सारा डेटा हमारा रैम मेमोरी में जाता है, RAM, रैम। ये एक प्रकार से टेम्प्रोरी मेमोरी होता है, इसको हम रीड राइट मेमोरी भी कहते हैं। यानी कंप्यूटर पर बैठ के हम जो भी काम करेंगे सब रैम में जाएगा। लाइट कट जाती है, इसमें से हमारा डेटा ऑटोमेटिकली इरेज हो जाएगा। सेकंड होता है रोम, ROM, यानी पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी। यह एक प्रकार से परमानेंट मेमोरी होता है। ROM यानी रीड ओनली मेमोरी, यह एक प्रकार से परमानेंट मेमोरी होता है। इसको हम लोग रीड ओनली मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। तीसरा है कैश मेमोरी। कैश मेमोरी वह मेमोरी होती है जो CPU और CU के बीच में पाई जाती है, उसको कैश मेमोरी कहते हैं। कम टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे अबाउट विंडोज। यू ऑल नो अबाउट विंडोज कि विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम। आपसे कोई पूछेगा व्हाट इज विंडोज, आप सीधा कहिए विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर। विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर। अगर आपके एग्जाम में इस प्रकार से कोई भी प्रश्न आता है कि व्हाट इज विंडोज, तो आप सीधी सी बात है आप सीधा उसमें लिखिए विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर। यू ऑल्सो नो अबाउट कि विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर दैट मेक्स द रिलेशनशिप बिटवीन यूजर एंड द हार्डवेयर। ऑपरेटिंग सिस्टम विच मेक्स द रिलेशनशिप बिटवीन द यूजर एंड द हार्डवेयर, यह हार्डवेयर और यूजर के बीच रिलेशनशिप बनाता है। हम उसको यूजर जो भी वर्क देगा कंप्यूटर को, कंप्यूटर वो वर्क करेगा, इसी को ऑपरेटिंग सिस्टम करेगा। इट मीन्स द मैनेजर ऑफ द कंप्यूटर। जैसे स्कूल के अंदर एक मैनेजर होता है जो स्कूल को परफॉर्म कराता है, अलग अलग टीचर्स को अलग अलग बच्चों को वर्क देता है, ठीक उसी प्रकार से कंप्यूटर के अंदर भी एक प्रकार से ये ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज, जो अलग अलग चीज़ों को ये रखेगा और हर किसी को वर्क देगा, काम देगा। नेक्स्ट टॉपिक है आपका इसमें डेस्कटॉप। यू ऑल्सो नो अबाउट डेस्कटॉप। डेस्कटॉप इज द फर्स्ट स्क्रीन ऑफ द कंप्यूटर। डेस्कटॉप इज द फर्स्ट स्क्रीन ऑफ द कंप्यूटर। कंप्यूटर स्क्रीन में जो आप ओपन करेंगे फर्स्ट टाइम, तो जो स्क्रीन सामने आपको दिखाई देगी उसी को हम लोग डेस्कटॉप कहते हैं। नेक्स्ट वन पॉइंट इज आइकन्स। आइकन्स आर द स्मॉल ग्राफिकल पिक्चर्स प्रेजेंट ऑन द स्क्रीन। आइकन्स आर द स्मॉल ग्राफिकल पिक्चर्स प्रेजेंट ऑन द स्क्रीन। सो दिस इज फॉर विंडोज एंड हियर वी कैन राइट डेस्कटॉप। डेस्कटॉप इज द फर्स्ट स्क्रीन ऑफ कंप्यूटर। थर्ड आइकन्स। आइकन्स आर द स्मॉल ग्राफिकल पिक्चर्स प्रेजेंट ऑन द स्क्रीन।
नाउ यू कैन राइट। प्यारे बच्चों, इसमें रटने के लिए कोई भी चीज़ नहीं है। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि कोई भी स्टूडेंट मेरे सब्जेक्ट के अंदर क्वेश्चन आंसर्स को रटेंगे नहीं। आप इसको सीधे सीधे समझने की कोशिश करिए कि विंडोज इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, डेस्कटॉप इज द फर्स्ट स्क्रीन ऑफ कंप्यूटर, आइकॉन्स आर द स्मॉल ग्राफिकल पिक्चर्स प्रेजेंट ऑन द स्क्रीन। डोंट ट्राई टू रिपीट अगेन एंड अगेन, इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट टू यू ऑल, ट्राई टू अंडरस्टैंड वट वेयर द टॉपिक्स आर गिवेन इन दिस सब्जेक्ट। सो यू कैन राइट। Our next topic is taskbar, and we will learn about taskbar. You know about taskbar? Taskbar is the long horizontal bar present at the bottom of screen. Taskbar is the long horizontal bar present at the bottom of the screen. टास्क बार जब भी हम अपने कंप्यूटर में कंप्यूटर को ओपन करते हैं तो जो स्क्रीन आपको दिखाई देगी, जो नीचे सबसे डाउन में जो भी बार आपको दिखाई देगी, उसी को हम लोग कहते हैं टास्क बार, जिसमें स्टार्टिंग यू विल गेट द लेफ्ट हैंड साइड यू विल गेट द ग्रीन बटन नोन एज स्टार्ट बटन। And in that start button, next is taskbar. After here, you will get the notification area, action center, and system tray. In the action center, you will receive the lots of actions given by the computer. Action center, computer का वह center होता है जिसमें आपको computer इस बात से टाइमली परिचित कराता रहेगा कि कंप्यूटर में क्या चीज़ को अपडेट कराना है, कंप्यूटर में क्या अगला फंक्शन होने वाला है। तो जो भी उसको प्रॉब्लम्स होगी, वो सारा आपको एक्शंस लेने में, वो सारी जानकारी आपको एक्शन सेंटर मिलेगा। एंड इन द नोटिफिकेशन एरिया यू विल गेट द लॉट्स ऑफ नोटिफिकेशंस रिलेटेड टू कंप्यूटर, जैसे कि आपको एंटीवायरस, सम मोर आइकन्स रिलेटेड टू कंप्यूटर्स, साउंड्स, ये सारी चीज़ें आपको उसके अंदर मिलेंगे। कंप्यूटर में जो कुछ इंटेल सॉफ्टवेयर या जो भी कुछ होती हैं, वो सारा सॉफ्टवेयर की जानकारी आपको नोटिफिकेशन एरिया में मिलेंगी, और रेस्ट आपके टोटल सिस्टम ट्रे में मिलेगा, जैसे कि आपका डेट हो गया, टाइम हो गया, वॉल्यूम हो गया। तो इस टाइप की जो भी जानकारी होगी, वो सब आपके सिस्टम ट्रे में मिलेगी। सो दिस इज कॉल्ड अ टास्क बार। You can write down. Next topic is mouse pointer shapes.
Next topic is mouse pointer shapes. You know about mouse? Mouse is an input device generally used in computer to select the object or draw the any object. So first one is BG. You know about BG? It means that the computer is busy and wants you to wait. This one is called BG. You know about BG? BG का मतलब होता है कि जब भी आप कंप्यूटर whenever you are opening the computer, a circle is going to rotate again and again. आप जब भी कंप्यूटर ओपन करते हैं आपने देखा होगा एक सर्किल कंप्यूटर स्क्रीन पर रोटेट कर रही है बार बार. इट मीन्स कंप्यूटर इज बिजी. सेकेंड पॉइंट डबल हेडेड एरो. Double headed arrow. It is used for resizing the window or pictures. Double headed arrow means computer screen के किसी भी window को applications को यहाँ से खींच के बड़ा करिए चाहे इसको छोटा करिए उसके लिए होता है ये double headed arrow का use. Third, I-beam. आई बीम का मतलब होता है इट इज यूज फॉर इंसर्टिंग टेक्स्ट इन ए डॉक्यूमेंट. इस तरीके के आपको अगर एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब कि आपको कुछ चीज लिखने की अनुमति दी जा रही है. फोर्थ पॉइंट नॉन बल्ब. दिस सिंबल इज कॉल्ड नॉर्मल मीन्स इट इज यूज फॉर पॉइंटिंग सेलेक्टिंग एंड ड्रैगिंग द आइटम्स ऑन द स्क्रीन. यानी आपको स्क्रीन के ऊपर किसी भी चीज को पॉइंटिंग करना सेलेक्टिंग ड्रैगिंग. यू नो अबाउट ड्रैगिंग? ड्रैग का मतलब है इसको पकड़ के खसका के यहां तक करना. इसको कहते हैं ड्रैगिंग यानी खींचना. नंबर फिफ्थ फोर हेडेड एरो. फोर हेडेड एरो. फोर हेडेड एरो इट इज यूज फॉर मूविंग पिक्चर्स एंड टूल बार. इस तरह के सिंबल आपको जब भी दिखाई देगी कंप्यूटर स्क्रीन पे इसका मतलब कि किसी भी चीज को मूव करने की कोशिश की जा रही है मूव करने की अनुमति आपको दिया जा रहा है. एंड लास्ट सिक्स्थ वन इज वर्किंग इन बैकग्राउंड. Working in background. इसका सिंबल कैसे होगा? इसका सिंबल होगा इट मीन्स दैट द कंप्यूटर इज प्रोसेसिंग वाइल यू आर वर्किंग. कंप्यूटर इसका मतलब कि किसी प्रोसेस में है बैकग्राउंड में कुछ प्रोसेस चल रहा है. सो डियर स्टूडेंट्स दीज आर द सिक्स डिफरेंट माउस पॉइंटर शेप्स. What the mouse is going to be explain you within this different types of symbols in their computer screen. Once again we will repeat these all mouse pointer keep busy. It means the circle is going rotating again and again. It means this circle is indicating busy. If you are looking this type of arrow, double-headed arrow,
it means we are going to increase or decrease the size of an application. And I beam, third one is I beam. I beam, I stands for, it means this symbol is going to indicate you about to start the writing in the application area. And fourth one is normal. Normal means this symbol is going to indicate you about how to you can point, select or drag the application anywhere in the computer. Fifth one is four-headed arrow. It means this symbol is going to indicate you to move the screen, to resize the screen. And sixth one is working background. It means this symbol, arrow and rotating circle, both are going to indicate you that there is a process in the background of the computer system. So these are the six mouse pointer shapes that you have to learn and revise. Also you will write in the notebooks while remembering these 6 points. Note down. Now it's time for your homework. Question number 1. What is computer? What is Windows? What is operating system? Difference between RAM and ROM. Draw and write the difference between draw and write the difference, not difference. Different mouse pointer shapes. So dear students of class 3rd, once again you will look very carefully about homework. What is computer? You know, computer is an electronic machine which can take the input data, process it and desired the output result. Question number 2, what is Windows? Just write, Windows is an operating system software. Question number 3, what is operating system? Right answer. Operating system software which makes the relationship between the user and the hardware.
Fourth, difference between RAM and ROM. Make two parts. इस तरीके से बनाएंगे, लिखेंगे RAM, ROM, first point, random access memory, read only memory. Second point, right? This one is also called temporary memory. This one is called permanent memory. Third, this one is called read write memory, and this one is only read memory. Question number 5. Draw and write the different mouse pointer shapes. You know about all mouse pointer shapes given in your book. So dear students, this all work you have to done in your computer fair notebook. ये सभी वर्क आपको अपने कंप्यूटर फेयर नोटबुक में करना है. इफ यू गेट एनी टाइप ऑफ डाउट जस्ट कॉल बैक टू मी. ओके, थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे.